मेरे हाथ में शंख है, आइए मिलके शंख बजाते हैं। जी हाँ, शंख का आपके खराटों से संबंध है। एक यूरोपियन रेस्पिरेटरी सोसाइटी तथा जयपुर के रिसर्च सेंटर ने पाया है कि शंख बजाने से आपके खराटों की आवाज में कमी आती है। दिन में बैठे बैठे जो सोते हैं, झपकियां लगती है, उसमें भी कमी आती है। अर्थात शंख बजाने से आपकी गले की मांसपेशियां मजबूत हो जाती हैं, इसके कारण खराटों की फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है और दिन में बैठे बैठे जो झपकियां लगती है, जिसको हम क्या कहते हैं, स्लीप एपनिया के लक्षण जिसे कहते हैं, उनमें कमी आ जाती है। इसलिए खराटों को अनदेखा ना करें, शंख का इस्तेमाल जरूर करके देखें और शंख की प्रैक्टिस करें। कैसे? ऐसे